अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे पीजेट 2008 मॉडल है 2021। इसका मेन मसला है, इसका जो मेन इशू है वो है ब्रेक का। ये गाड़ी हमारे दोस्त गाड़ी ड्राइव कर रहे थे और जिन्हें एमरजेंसी ब्रेक जब लगाई तो इसकी ब्रेक नहीं लगी। खुदा खुदा करके ये बचे हैं। इसका जो मसला था, इसका ब्रेक वाला जो पैडल है वो बिल्कुल सख्त हो गया था, ब्रेक नहीं लग रही थी। तो जो पैडल है इसका ब्रेक वाला, ये बिल्कुल हार्ड हो गया है, इसकी ब्रेक नहीं लग रही। तो चेक करते हैं इसको क्या फॉल्ट है इसमें। ये पीजेट है 2008 मॉडल है 2021। इसका मसला ये ब्रेक का मसला था। इसका पैडल बिल्कुल सख्त हो गया था। सबसे पहले हम बूस्टर चेक करेंगे और बूस्टर के ऊपर जो वाल लगता है उसको चेक करेंगे और उसके बाद वैक्यूम चेक करेंगे। ये गाड़ी टर्बो के साथ 1200 सीसी इंजन है, टर्बो के साथ है। किराया तो लेना है मैंने आपसे। इतनी बड़ी गाड़ी हो और उसका ब्रेक का मसला हो, ये तो फिर रिस्क वाली बात है। इसका वैक्यूम खोलते हैं, वैक्यूम खोल कर चेक करते हैं। सबसे पहले इसका वाल खोलते हैं, इसका जो पाइप लगता है इसको खोल के चेक करते हैं। इसके अंदर एक वाल होता है, अगर उसका मसला हो तब भी ब्रेक नहीं लगती। ये बहुत ही ख़तरनाक मसला है गाड़ी का। ये वाल है इसका, लेकिन ये बिल्कुल ठीक है। अब गाड़ी को स्टार्ट करके वैक्यूम चेक करते हैं कि वो सक कर रहा है कि नहीं। दोस्तों ये वैक्यूम बिल्कुल ख़राब है, इसका सक नहीं कर रहा। इसके वैक्यूम को खोलते हैं, खोल कर चेक करते हैं। इसको हेड बूस्टर भी बोलते हैं और वैक्यूम भी बोलते हैं। इसको इसको खोल कर चेक करते हैं कि ये भी क्यों काम नहीं कर रहा। ये बहुत ही ख़तरनाक मसला है गाड़ी में और बिल्कुल अहम मसला है कि गाड़ी, अगर इतनी बड़ी गाड़ी है, अगर उसकी ब्रेक ना हो तो फिर तो रिस्क वाली बात है। ये दोस्त है हमारे, ये ड्राइव कर रहे थे तो इसकी ब्रेक बिल्कुल ख़त्म हो गई, पैडल बिल्कुल हार्ड हो गया। तो इन्होंने हमें फ़ोन किया कि हमारी गाड़ी की ब्रेक नहीं है। फिर मैं वहाँ से गया, गाड़ी ले आया हूँ। तो इसका बिल्कुल ये पैडल सख्त था, हार्ड पैडल था। बूस्टर को हम चेक करते हैं। खोलते हैं, इसको चेक करते हैं कि इसका मसला क्या है। अगर आपकी गाड़ी का बूस्टर ख़राब होगा तब भी पैडल हार्ड होगा, वैक्यूम ख़राब हो तब भी पैडल हार्ड होगा। और सबसे जो मेन है वो वाल जो मैंने आपको चेक करवाया, अगर उसका मसला होगा भी पैडल आपका सख्त होगा। ये इसकी छोटा सा फ़िल्टर लगा हुआ है, ये फ़िल्टर बिल्कुल चोक है, इसमें बहुत ज़्यादा कचरा है। तो ये जो वैक्यूम काम छोड़ गया है, इस वजह से छोड़ गया कि इसमें बहुत ज़्यादा कचरा है। ये बाज़ दफ़ा ऐसे होता है, अगर इसका जो हम इंजन में ऑयल डालते हैं, अगर वो ऑयल हम मतलब कि मोटा मोबिल इसमें डाल दें, जो ग्रेड है वो अगर 10-40 या 20-50 वाला डाल देंगे तो ये हालत होगा। इंजन में ज़्यादा कार्बन होगा, कार्बन की वजह से इसके जो फ़िल्टर है या छोटे छोटे जो मसले आते हैं वो चोक हो जाते हैं। ऑयल की सर्कुलेशन होती नहीं है। ऑयल की सर्कुलेशन ना होने की वजह से फिर ये जो है ना वैक्यूम भी फारिग हो जाता है और छोटे छोटे मसले और भी आते हैं। और इन छोटे छोटे मसलों से बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। वीडियो आपने पूरी देखनी है। वीडियो अगर आपको पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि रोज़ की नई वीडियो आपको मिल सके। ये दोस्तों आपके सामने इसमें कितना गंद है। ये सिर्फ़ और सिर्फ ऑयल हल्का डालने की वजह से कार्बन बन जाता है इंजन में, और कार्बन बन जाने के बाद फिर इसके जो छोटे छोटे सुराख होते हैं या होते हैं वो बंद हो जाते हैं। तो इसका जो वैक्यूम है, हेड बूस्टर है, ये बिल्कुल फारिग हो गया। इसके अंदर जो ब्लेड होते हैं वो बिल्कुल टूट गए हैं।
ये बिल्कुल फारिग बूस्टर हो गया है। इसकी वजह ये थी कि इसका ऑयल इन्होंने 1040 वाला डाला था, जबकि इस गाड़ी में 1040 नहीं आता। ऑयल जो आता है वो बिल्कुल पतला ऑयल आता है। इसमें इन्होंने बहुत ही हल्का मोबिल डाला है, उसकी वजह से ये बिल्कुल सारा काम हो गया है। अब ये बूस्टर हम नया मंगवाएंगे, नया मंगवा कर लगाएंगे, उसके बाद फिर रोड टेस्ट करेंगे। तो इसका बूस्टर बिल्कुल फारिग हो गया था, ये हमने मंगवाया है, इसको फिट करते हैं अब। जो वैकम है ये बिल्कुल फारिग हो गया था, हमने ये इस्लामाबाद से मंगवाया है। अब फिट करते हैं इसको और कुछ ही देर में गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, गाड़ी बिल्कुल फिट हो जाएगी इंशाल्लाह। बैटरी तो दोस्तों गाड़ी हमने फिट कर ली है, अब हम रोड टेस्ट पर जा रहे हैं। इसकी ब्रेक बिल्कुल ठीक है और ड्राइव बेहतरीन है। इसकी ब्रेक बिल्कुल फिट हो गई है अब इंशाअल्लाह।